इसका फॉल्ट निकला, इसका टाइमिंग बेल्ट टेंशनर, ये अभी अब काबिल टेंशन लगा रहे हैं ओरिजिनल इसका। दूसरा भी ये देखें इसकी मोमेंट, वो वाला भी दिखाओ खादी जरा, वो मैं दूसरा भी आपको चेक करवाता हूँ जो ख़राब वाला टेंशनर है और क्रैक भी, ये आप देख सकते हैं दूसरे वाला। ये अगर राइट ना हो आप देख सकते तो यहाँ से क्रैक भी है, तो इसके सीज होने की वजह से एक बड़ी ख़तरनाक सी आवाज़ आती थी, जिसको डायग्नोज करने के लिए हमें पहले टेम्पर्स को चेक करना पड़ा और फिर उसके बाद हम एडजस्टर पे जब गए तो एडजस्टर ख़राब था। तो अब भी हम एडजस्टर लगा रहे हैं, इंशाल्लाह आवाज़ ठीक है। लॉक करने के बाद इसको सिलिकॉन करो, हल्की सी सिलिकॉन लिया और ये लगाओ फिर